अच्छा जी, ये देखें धीमी आवाज़ में साउंड इसका पहले आप चल रहा है, ठीक है। अब इसको मैं फिर एक्सेलेरेट देता हूँ ऐसा है। साउंड इसका थोड़ा सा ख़राब था तो मैंने इसका साउंड बनाया है। उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन और एंड स्क्रीन में मिल जाएगा, उस वीडियो को आप ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा। इंशाल्लाह वो वीडियो देखने से आपको बहुत फ़ायदा होगा। बाकी कमेंट बॉक्स में हमें राय ज़रूर देनी है। 12 मॉडल 125 है, बिल्कुल जेन्युइन है। ये देखें नए मॉडल को भी टक्कर दे रहा है, किस तरह लग रही है बताना ज़रूर है आपने।